ये भल बोल। लक्ष्मी। हाँ जी। तू दवाई जाने वाला? हाँ जुकाम है के? हाँ जी। कन कन बता। हाँ कि पानी उमाले ली तब जीरू भुनी तब जीरा भुने मा पीसी बड़ी के बड़ी पीसी के ताई गैस बंद कर देनी और टमाटर डाल देनी जीरू भुनी के ताई चौंक का दाना भी डालना और ढंग से समझा दे मैं ढंग से। हाँ ढंग से मैं समझाऊँ। चौंक का दाना भी डालना पीसी के ताई जीरू भी डालने आ जाए बुखार हो लोगों ना पता को बुखार साफ टूटी जाओ। अच्छा हो जाओ। अच्छा हाँ और थायराइड की दवाई धनिया इतना धनिया गाने पावर की 100 ग्राम ना 100 ग्राम में थोड़ा याक मोट धनिया गाड़ी पानी उमल देनी और तमाकू धुल देनी और डट्टा मार देनी पाठ। ढक्कन मतलब डट्टा मतलब ढक्कन और सुबह को छानी तय फोन धुल देनी वो पानी पी देनी और तहे का दिन भी निकानी और पानी पी देनी। थायराइड तो कितने दिन तरह करनी पड़ ले दवाई डॉक्टर जाने 5 6 7 8 यहाँ से ज्यादा नहीं बस हो गई आयु होएगी ना बस और अच्छू हो जाला। हाँ अच्छू हो जाला दवाई छुटी जाली। धन्यवाद बेटी धन्यवाद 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 तेरे वास्ते धन्यवाद।